दोस्तों अगर आप स्नैपचैट पे कोई वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हो या फिर कोई स्नैप रिकॉर्ड कर रहे हो लेकिन उसमें आपको वॉइस नहीं आ रहा है यानी कि साउंड नहीं आ रहा है, तो दोस्तों ये वाली जो साउंड की प्रॉब्लम है हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। अब देखो दोस्तों, स्नैपचैट की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। प्रोफाइल के ऑप्शन पे आएंगे ना, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब देखो यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, ये वाला, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना, तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक बार चेक कर लेना है आपकी सारी नोटिफिकेशन अलाउ होनी चाहिए। अगर आपकी कोई भी नोटिफिकेशन बंद है ना, उसको आप अलाउ कर देना। ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करने के बाद देखो सिंपल से आपको बैक आ जाना है, पूरी तरह से बैक आ जाओ। उसके बाद देखो आपको मोबाइल सेटिंग मिलेगी, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर आपकी मेन सेटिंग करनी है। आपको क्या करना है, देखो यहाँ पर आपको ऐप का ऑप्शन ढूंढना पड़ेगा। सिंपल से नीचे आ जाओ, तो यहाँ पर आपको एक ऐप का ऑप्शन मिलेगा या फिर ऐप मैनेजमेंट मिलेगा, फिर एप्लीकेशन एंड परमिशन मिलेगा। ठीक है, तो देखो मेरे पास एप्लीकेशन एंड परमिशन है, इसके ऊपर सिंपल से क्लिक करना है। उसके बाद देखो यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, ऐप मैनेजर का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी लोडिंग लेगा और यहाँ पर आपके मोबाइल में जितने भी ऐप होते हैं ना, वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पर अपना स्नैपचैट का जो ऐप है ना, उसे खोजना है। देखो यहाँ पर स्नैपचैट का ऐप आ चुका है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। सिंपल से क्लिक कर देंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर नहीं कि आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा एक, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों ये आपका अलाउ नोटिफिकेशन है ना, ये अगर ऑफ होगा ऐसे, तो इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद देखो यहाँ पर सारे नोटिफिकेशन आपको ऑन कर देने हैं। अब मेरे सारे नोटिफिकेशन यहाँ पर ऑन है। ऑन होने के बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद देखो यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर नहीं, क्या आपके जितने भी परमिशन अलाउ नहीं है, जैसे देखो लोकेशन का परमिशन अलाउ नहीं है, इसके ऊपर क्लिक करके लोकेशन का परमिशन भी अलाउ कर देंगे। उसके बाद देखो यहाँ पर लोकेशन का भी परमिशन अलाउ हो चुका है। तो ये सारे परमिशन को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद दोस्तों सारी परमिशन को अलाउ करेंगे ना, आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, देखो यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन है ना, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। सिंपल से फोर्स स्टॉप के ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पर फोर्स स्टॉप कर लेना है। फोर्स स्टॉप करेंगे ना, उसके बाद देखो यहाँ पर आपको इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। और आपको क्लियर डाटा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लियर कैच करने के बाद दोस्तों अभी जो आपके स्नैपचैट में साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था ना, वो एकदम से ठीक हो जाएगा और आपके स्नैपचैट पे साउंड आने लगेगा।